अस्सलाम वालेकुम। पहुंच गई हूँ जी मैं लुलु सेंटर, और यहाँ पार्किंग से निकली हूँ तो सामने मुझे ये हट सा नज़र आया। मैंने कहा पता नहीं इसके अंदर क्या हो रहा है। सामने मुझे लिखा हुआ विंटर जो है ना वो नज़र आ रहा था। तो खैर मैं भी इसके अंदर एंटर हो गई तो देखा तो यहाँ इन्होंने काफ़ी जो है वो सेल वगैरह के आइटम यहाँ रखे हुए थे, जिसमें गारमेंट्स भी था, कुछ इलेक्ट्रॉनिक्स के आइटम, बर्तन भी, वैसे छोटी छोटी चीज़ें जैसे अम्ब्रेला, बैग वगैरह 5, 10, 15, 20 की रेंज में यहाँ रखे हुए थे। और ये शूज़ भी थे एडिडास ब्रांड के, ये भी इन्होंने ऑफ़र लगाई हुई थी। तो मुझे तो कोई ख़ास चीज़ इधर पसंद नहीं है। उसके अलावा ये जो ट्रैवलिंग के बैग होते हैं, बर्तन हैं, ये प्रेस्टीज ब्रांड के भी, और भी 2-3 ब्रांड शेफ़ लाइन वगैरह के इन्होंने यहाँ जो ऑफ़र प्रमोशन वाले आइटम थे ना वो यहाँ रखे हुए थे। तो मैं भी थोड़ी देर 5 से 10 मिनट यहाँ रुकी, और उसके बाद मैंने कहा तो मुझे तो नहीं कोई चीज़ पसंद आ रही तो निकलती हूँ और लुलु सेंटर के अंदर जो है वो एंटर होती हूँ। मैं आई हूँ जी, जो मैंने हीटर आपके साथ शेयर किया था ना कि पाकिस्तान ले गई थी और वो ख़राब हो गया, उसकी वारंटी थी 1 साल की, तो वो क्लेम करने के लिए तो बस जी वो उन्होंने फिर ले लिया। उन्होंने कहा 10 to 15 वर्किंग डेज़ लगेंगे, अगर हीटर ठीक हो गया तो आपको वापस कर देंगे, नहीं तो आपको रिफ़ंड कर देंगे। तो बस रास्ते में ये जो सेल लगी हुई थी वॉशिंग मशीन और फ्रिज की, और कुछ हीटर जो है यहाँ भी ऑफ़र में लगे हुए थे, तो अब मैंने कहा चले मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ। और उसके बाद जी ये दूसरे फ़ैन हीटर मैं यहाँ देख रही थी कि क्या पता अभी थोड़ी सर्दी आई है यूएई में तो नया कोई मॉडल आया हो। तो ये जो सामने अब आप देख रहे हैं ना मेरे बिल्कुल वाइट वाला, ये मैंने फ़जूल लिया था जो कि ख़राब हो गया, तो ये तो मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगी। तो ये जो रेड बॉक्स में है ना, ये सामने ग्रे और रेड बॉक्स में, ये 119 का मैं लेके गई थी। ये तकरीबन 4-5 साल पहले भी मैं एक लेके गई थी, वो अच्छा चल रहा है। इस दफ़ा भी लेके गई हूँ, अच्छा चल रहा है। और अभी तो मुझे ये पता चला है कि इसकी जो वारंटी है ना मैं एक्सटेंड करवा सकती थी, 11 दिरहम और दे के 2 साल की वारंटी और एक्सटेंड हो जाती। तो खैर मेरी तो 1 साल की वारंटी पहले भी थी, और अब जो ले गई हूँ उसकी भी 1 साल की वारंटी थी। तो इसलिए मैंने इस दफ़ा फिर इन्फॉर्मेशन ली, तो उन्होंने कहा कि जो 100 दिरहम से ऊपर के हीटर है ना, ये जो अब आपको सामने नज़र आ रहा है रेड बॉक्स वाला, इसकी वारंटी आप एक्सटेंड करवा सकते हैं। 119 इसकी प्राइस है, 10 दिरहम आप एक्स्ट्रा दें तो 2 साल की और बढ़ जाएगी, मीन टोटल 3 साल तो 119 दिरहम में आप टेंशन फ्री ये हीटर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद जी मैंने लेना है नया जूसर, तो मैंने कहा वो कोई मॉडल देखूं, लेकिन वही टिपिकल पुराने मॉडल जो हैं वो डिस्प्ले में थे। तो मैंने कहा ये तो कोई काम का नहीं है, क्योंकि इस तरह के पहले मैं ऑलरेडी यूज़ कर चुकी हूँ। तो आज का जो है ना स्लो जूसर आया हुआ है, मैंने वो शेप जो है ना वो लेनी है। वो सिर्फ़ एक ही ब्रांड में था जो कि मुझे नहीं चाहिए था। मुझे सबसे अच्छा जो ब्रांड लगता है ना, जो कि आपके बजट में भी आता है, जिसकी प्राइसेस भी कम होती हैं, चीज़ें भी अच्छी होती हैं, वो ये ब्लैक प्लस डेकर या ब्लैक एंड डेकर, ये दोनों डिफरेंट हैं लेकिन दोनों ठीक हैं, और इनकी जो वारंटी होती है ना 2 साल की होती है। तो यहाँ ये जो फूड प्रोसेसर लगा हुआ था ऑफ़र में, तो मैंने कहा मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। ये बड़ा अच्छा है, ये मैंने बहुत पहले लिया था। तो इसमें ना काफ़ी फंक्शन है, आप आटा भी गूंद सकते हैं, स्लाइसर भी है, चॉपर भी इसमें है, और इसकी भी वारंटी आप फिर एक्सटेंड करवा सकते हैं 10-15 दिरहम दे के अगले साल 2 साल के लिए भी। तो ब्लैक एंड डेकर में काफ़ी चीज़ें जिन्होंने ना लुलु सेंटर में प्रमोशन में लगी हुई हैं। तो ये लुलु सेंटर की कसेस वाली ब्रांच है जो मेट्रो के नज़दीक है, आप सर्च करेंगे ना तो ये सारे आइटम जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना, ये ब्लेंडर भी और ये सारी चीज़ें ऑफ़र में अभी भी लगी हुई हैं। मैं आज ही गई थी लुलु सेंटर, और आज 9 जनवरी है, तो इसलिए मैंने कहा चले आपके साथ शेयर कर देती हूँ। हो सकता है मेरी कोई सिस्टर जो है वो शॉपिंग करना चाह रही हूँ। और उसके बाद ये जो सामने चॉपर लगा हुआ है ना, ये जो मैंने आपको दिखाया है, ये मेरे पास भी है, बड़ा अच्छा चल रहा है। तो ब्लैक एंड डेकर और ये जो फ़िलिप्स ब्रांड है, इसकी वारंटी होती है 2 साल की, और कैनवर्ड की भी वारंटी 2 साल की होती है। तो इसलिए मैं तो जब भी कोई इलेक्ट्रॉनिक्स लेती हूँ ना तो इन्हीं ब्रांड में से लेती हूँ। उसके बाद जी मैंने लेना था मिठी का शैम्पू, तो यहाँ आई हूँ तो जॉनसन ब्रांड वालों ने ऑफ़र भी लगाई हुई थी, 5 दिरहम का डिस्काउंट था शैम्पू पे भी, ऑयल पे भी, और सब जितने भी उनके आइटम है ना उस पर उन्होंने लगाया हुआ था। तो मैंने कहा चले मैं भी एक ले लेती हूँ, क्योंकि पहले जो था वो मैं पाकिस्तान लेके गई थी तो वहाँ यूज़ करने के लिए। उसके बाद जी फिर साथ ही ये बर्तनों वाला सेक्शन नज़र आया, तो ये प्यारे स्टार वाले बाउल ऐसे डिशेस टाइप लगी, तो मैंने कहा आपके साथ शेयर करती हूँ। ये भी इनकी प्राइस 12 और 20 दिरहम थी। तो ये कुकवेयर के पास से गुजर गई थी तो ये तवा नज़र आया, ये 31 सेंटीमीटर था, और मेरे पास पहले 32 सेंटीमीटर का यूज़ कर रही हूँ, 30 सेंटीमीटर का भी है, 28 का भी है।
تو میں نے کہا 3 توے تو میرے پاس رکھے ہوئے ہیں، لیکن یہ مجھے پیارا بڑا لگا ہے، تو پرائس بھی اس کی ٹھیک تھی 49 درہم، لیکن میں نے لیا نہیں۔ کئی دفعہ میں بڑی مسٹیک کر جاتی ہوں، جب گھر آئی ہوں نا تو آپ کے ساتھ ویڈیو شیئر کر رہی تھی، سوچ رہی تھی کہ لے ہی لیتی، تو خیر پھر میں نے کہا چلیں کوئی بات نہیں، میری سسٹر آپ میں سے کوئی لے لے گا، تو اگر آپ لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں۔ اچھا مجھے لگا ہیوی، اور اندر بھی کوٹنگ اس کی نا ٹھیک ہی لگ رہی تھی مجھے۔ تو بس جی اس کے بعد میں نے بھی تھوڑی سی شاپنگ کی، کچھ فروٹ لیا، گروسری کے کچھ آئٹم لیے ہیں، ٹورٹیا بریڈ وغیرہ، دوسری بریڈ لی ہے، کیک لیا ہے بچوں کے لیے، کپ کیک، تو واپسی یہاں پھر میں گھر کی طرف جا رہی ہوں۔